सो गाइस आज हम चाइना में देखिए दोस्तों, यहाँ पर मुर्गों को काट रखा है और ऊपर से सुअरों के ऊपर घिस घिस कर मसाला लगा दिया है और जाली के ऊपर सुअर को बांध दिया है तार से और अग्नि के ऊपर उल्टा लटका दिया गया है। ये चाइना का अतरंगी दिमाग है, बहुत ही मज़ा आने वाला है सुअर को पकाने में। और ऊपर से मसाला डाल दिया गया और लकड़ी को जला दी गई है और ऊपर से घुमा घुमा कर इसको अच्छे से मसाला लगा दिया गया। और ये बंदा गया इधर मिर्च मसाला तैयार करने के लिए, इसने सारा मसाला डाल दिया और उसके अंदर तेल डाल दिया है और इधर आराम से मस्त पार्टी चल रही है। पार्टी का मज़ा ही अलग कुछ और है। तो यहाँ पर हमारा जो खाना वो रेडी हो चुका है दोस्तों। व्लॉग के लिए 1 लाइक तो बनता है यार।